दोस्तों आज की इस वीडियो में जानेंगे अगर आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है तो आप अपने मोबाइल में आवाज़ कैसे ला सकते हो। तो इसके लिए आपको अपने मोबाइल के सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है साउंड एंड वाइब्रेशन। तो आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा, साउंड एंड वाइब्रेशन पे। अब यहाँ पे लिखा हुआ है वॉल्यूम, तो आपको वॉल्यूम पे क्लिक करना होगा। यहाँ से अपना मोबाइल का आवाज़ चेंज कर सकते हैं। ठीक है, ये ऑप्शन इसको चालू कर देना है। इसके अलावा फिर भी आपके मोबाइल में अगर आवाज़ नहीं आ रहा है तो आपको अपने मोबाइल को रीसेट करना पड़ेगा। इसके लिए आपको अबाउट फ़ोन में आना होगा और यहाँ से अपने मोबाइल को रीसेट करना होगा या फिर आप सॉफ्टवेयर अपडेट करना पड़ेगा मोबाइल का। ठीक है, इसके बाद भी अगर आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है तो इसके लिए आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना होगा और यहाँ पे सर्च करना होगा फिक्स माई स्पीकर। फिक्स माई स्पीकर, ठीक है। फिक्स माई स्पीकर पे क्लिक करने के बाद वेबसाइट ओपन होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ पानी, ठीक है। तो ये मोबाइल का स्पीकर में अगर कोई भी दिक्कत, कोई भी प्रॉब्लम आता है तो वो ये सॉल्व कर देता है, ठीक है। तो हम आपको बता दें, आपके मोबाइल किसी भी ब्लूटूथ डिवाइस से या फिर आपके मोबाइल में हेडफोन या फिर आपके मोबाइल किसी भी चीज़ से कनेक्ट नहीं होना चाहिए। और आप जब ये आवाज़ को चालू करोगे तो आपको अपने मोबाइल से दूर रहना पड़ेगा, क्योंकि इसका जो धमनी जो होता है आवाज़, वो बहुत ख़राब होता है, ठीक है। यहाँ पे मैं क्लिक नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये स्पीकर में ज़्यादा लोड देता है, ठीक है। स्पीकर को वो सही कर देता है, आवाज़ सही कर देता है। तो मेरे को कोई प्रॉब्लम है नहीं, आप यहाँ से क्लिक करके अपने मोबाइल के स्पीकर को सही कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको अच्छा लगा होगा। अगर आप हमारे वीडियो पर नए आए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना। धन्यवाद।